आज मैं अपने ट्रैक्टर से स्टंट कर रहा था, तभी मेरे पास निशु भाई का फोन आता है और निशु भाई मुझसे कहते हैं कि ओए कालू, अपने ट्रैक्टर को लेके मेरे घर आ, तुझसे कुछ बात करनी है। ये सुन के मैं निशु भाई के घर की तरफ जाने लगता हूँ और रास्ते में सोचता हूँ निशु भाई ने मुझे इतना अर्जेंट क्यों बुलाया है। थोड़ी देर बाद मैं निशु भाई के घर पहुँचता हूँ और निशु भाई से बात करने लगता हूँ तो निशु भाई मुझे बताते हैं कि कालू, मेरे न्यू इंडोफॉर्म ट्रैक्टर को ट्राली से लेके जा और डिस्को मैकेनिक के यहाँ मॉडिफाई करने के लिए दे आ। इसके बाद मैं अपने ट्रैक्टर से ट्राली लगवाता हूँ और निशु भाई के इंडो फार्म को लौट करके सीधा डिस्को मैकेनिक के यहाँ पहुँचा देता हूँ और डिस्को मैकेनिक से कहता हूँ इसको अच्छे से मॉडिफाई कर दे। तो वो कहता है कल्लू कालिया, तू कल इस ट्रैक्टर को लेने आना। इसके बाद मैं वहाँ से अपने घर की तरफ आने लगता हूँ।